सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने स्टडी सर्कल 247 चैनल को और बेल आइकन को दबाइए ताकि आप भी प्रतिदिन कुछ नया नया सीख सकें। धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करें ताकि इस तरह के और भी वीडियो हम आपके लिए लाते रहें।